नाम क्या था मुर्गी का? अलाइन जेट। क्या क्या? अलाइन जेट। अलाइन जेट। अलाइन जेट। बड़ी मुश्किल से ये भाईजान मिल गए। असल में ये कहते हैं कि नारा लगाते हैं अपना जो प्यार ले लो मर्जी लो जो भी है। और आपने सब्सक्राइब, लाइक और घंटी भी बजानी है, शेयर भी करना है और कमेंट में भी बताना है। और ये हमारा वीडियो का एंड है। आप दोबारा से जाके हमारी वीडियो देखें। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, बाय बाय। आज का व्लॉग थोड़ा सा डिफरेंट होगा, कुछ फनी म्यूजिक यूज़ करूंगा तो आप देखिएगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा और जो भी करना है कीजिएगा, ठीक है। तो अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मुझे मिट्टी चाहिए, ठीक इस जगह पर। क्यों चाहिए फिर मैं आपको बताता हूँ। इधर पीछे पीछे रहो, पीछे रहो। बरेज बात सुनो, ईंटें लेके आओ। हाँ ये दे दो इधर। हम जगह बनाने लगे हैं, आप गेस करें नहीं देर में कि क्या होने लगे। हमारा जो काम है वो तकरीबन ख़त्म हो चुका है और अभी आपको समझ आ जाएगी कि हो क्या रहा था। अब वक्त आ चुका है हमारे दानों का, तो अब तो आप समझ ही गए होंगे। चलें जी, इन्हें थोड़ा सा उधर किया था, ये खुद ही चले जाएंगे और वो चले गए हैं। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। हमारा मुर्गा ओए होए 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 होए, ये बहुत ही ज़्यादा खुश हो चुका है। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इतना ज़्यादा खुश होगा। ये दाने मैंने ज़्यादा इस वजह से डाले हैं क्योंकि खेलते रहेंगे, खाते रहेंगे, खेलते रहेंगे, खाते रहेंगे। खाने की कमी नहीं होनी चाहिए। मट्टी डालना बहुत ज़रूरी था क्योंकि मेरे मुर्गे के पाँव जो हैं वो ख़राब हो चुके हैं। अभी मैं आपको उसके पाँव चेक कराता हूँ। ये बॉर्डर तो लगाया है लेकिन ये है कि ये बॉर्डर पार कर चुका है, तो उधर भी अच्छा खासा लगाया था लेकिन ये है कि देखते हैं 2-3 दिन तक। तो अभी मैं आपको उसके पाँव चेक कराता हूँ। सख्त जगह पे रहने की वजह से ये हो सकता है कि उसकी वजह से हो। बहरहाल हमारा जो मुर्गा है वो बहुत ही माशाल्लाह खुश हो चुका है। इतना बड़ा मसला नहीं है लेकिन ये कि ठीक हो जाएगा। तो वैसे भी हमने ठीक कर लिया था पहले जब गिरा था। तो मुर्गे मेरे धड़ मट्टी बाल फेंक रहे हैं और अभी मैं आपको एक चीज चेक कराना चाहता हूँ जो कि मेरे बेलों से रिलेटेड है। मनी प्लांट की बेलें मैंने लगाई थी और इसके साथ आप बैकग्राउंड भी चेक कर रहे होंगे कि मेरा बैकग्राउंड भी डिफरेंट हो चुका है। यहाँ पर काम चालू है और वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या हो रहा है एक ही ब्लॉग में। लेकिन अभी आपको मैं अपनी बेलें चेक कराता हूँ कि उनका क्या स्टेटस है, कितनी बेलें जल के राख हो चुकी हैं और कितनी बची हुई हैं। तो चलेंगे माशाल्लाह जी, चलें जी आपको चेक कराई जाए। ये जी आपके सामने उस दिन मैंने लगाई थी और माशाल्लाह माशाल्लाह ये बेलें लग चुकी हैं। 2-3 जली हैं और एक ये पड़ी है सामने, ठीक है, ये भी जल चुकी है। और इसी के साथ आपको चेक कराया जाए तो ये चेक तो अभी तक ये ही सूरत हाल है। तो ये क्यों जली है ये नहीं पता। और इसी के साथ ये जो मेरा गमला है ये भी तकरीबन आप ये चेक कर रहे होंगे ये जल चुका है। तो इससे आगे बढ़ ही नहीं पाई। लेकिन ये है कि इसका जो गुल है वो उधर से चल आया है, ये वाला। ये पता इसका नया पता था। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है उनके लिए जो कि घर में पौधे वगैरह लगाते हैं। तो ये पाइप लगा हुआ है जो कि सीधा गमले में अंदर जा रहा है। तो अभी ये ऊपर इसके होल भी है। तो अगर आप रोज़ पानी नहीं देना चाहते तो आप इसके अंदर पानी डाल दें जो कि सीधा उसके अंदर जाता रहेगा। इसके अंदर अभी दोबारा डाल देते हैं क्योंकि गालबन कल की परसों मैंने इसके अंदर डाला था पानी। तो जो इसे चाहिए होगा ये खुद जज्ब करता रहेगा। ये होल है, यहाँ से पानी डालते हैं। मुझे लगता है इसे प्यास लगी है, पी ले। तो अभी ज़्यादा नहीं डालते क्योंकि ये मैंने केज के अंदर लेके जाना है, नहीं तो ये पानी बाहर गिर जाएगा। तो नहीं समझ आती तो अभी आपको समझ आ जाएगी। चलें जी, अभी पहले फेरी वाले को पकड़ना है क्योंकि जब मैं बाहर जाऊंगा तो हो सकता है वो ना हो क्योंकि आवाज़ लगाते हैं साथ ही निकल जाते हैं। तो पहले उसे पकड़ते हैं। रोटी किस तरह ले रहे हैं? 35 रुपये किलो। बड़ी मुश्किल से ये भाईजान मिल गए हैं। असल में ये कहते हैं कि नारा लगाते हैं अपना जो प्यार ले लो मर्जी लो जो भी है।
नारा लगा के भाग जाते हैं, हम पीछे ढूंढने लग पड़े इनको, किधर गए। इसमें कोई और भी चीज़ होगी, देख लेना। वजन सिर्फ बताओ किस तरह किलो है? 35। ला दो रेट ला दो। 162 हो गया। अच्छा, वजन कितना बता रहे? वजन 4 किलो 640 ग्राम। ठीक है, मेहरबानी, शुक्रिया। माशाल्लाह जी, अभी खाना स्टार्ट होने लगा है। ये छोटी सी पार्टी होगी आज हमारे घर में, तो ये आप चेक करें माशाल्लाह से। कौन सी मूवी देखी अभी? जंपिंग हीरो वाली। नाम क्या था मूवी का? अलाइन जेट। क्या क्या? अलाइन जेट। अलाइन जेट। अलाइन जेट। अलाइन जेट। अलाइन जेट। एक मिनट, मैंने नहीं खाना। अभी हम दूसरे घर आए हैं, यहाँ पर कुछ काम करना है, यहाँ पर जगह देखनी है जहाँ पर हमने अपने पौधे उगाने हैं। तो ये यहाँ पर जिस मकसद के लिए आए हैं वो मैं आपको बता चुका हूँ, और यहाँ पर जो काम करना है, यहाँ पर हमने जगह चेक करनी है जहाँ पर हमने पौधे लगाने हैं। तो पौधे लगाने के लिए अब आए हैं, मतलब पौधे नहीं लगाने के लिए, पौधे यहाँ पर हम आए हैं पौधे लगाने के लिए। जगह चेक करेंगे इंशाल्लाह इस वीक में या उससे अगले वीक में हम पौधे लेके आएंगे, इस जगह पर हम लगाएंगे। तो जगह चेक करने आया था, यहाँ पर कुछ और भी काम किया है, वो भी मैं आपको शो कराता हूँ। ये जो जगह है ये आप चेक कर रहे हैं, यहाँ पर हमने क्या किया जी? पौधे लगाए हैं। नहीं, किया क्या है, मतलब पौधे तो लगाए हैं। कौन से पौधे लगाए? मटर, मूली और प्याज। ये जो आप जगह चेक कर रहे हैं, यहाँ पर हमने कुछ कारीगरी की हुई है। तो ये भी एक अपडेट थी जो कि आपको देनी थी। और वो आप सामने जो चेक कर रहे हैं, ये हमारे डॉग का रूम है। तो अनकरीब यहाँ पर हमारा डोबरमैन शिफ्ट हो जाएगा, अनकरीब, जल्दी। ये सारा ऐसे ये कर दिया ना, ऊपर रख दिया है, और उनने अपना सुराख भी बना लिया है। जब हवा आएगी तो ये सारा तो उड़ के इनके ये जो इसने घर बनाया हुआ है इनके अंदर चले जाएगा। फिर क्या होगा? फिर इनका घर बर्बाद हो जाएगा। यहाँ पर मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, जो आप मेरे पीछे चेक कर रहे हैं दरख्त, ये कौन सा दरख्त है? इसका नाम क्या है? इसके बड़े फ़ायदे हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। फ़ायदे गिनाने से इतने ज़्यादा हैं कि गिनने नहीं जाएंगे, ठीक है। तो ये कौन सा दरख्त है, ये मुझे ज़रूर बताएं कमेंट्स में। चलें जी, मैं आपको कुछ दरख्त बताता हूँ जो कि मैं सोच के आया था, जो कि हम यहाँ पर लगाएंगे। सेब है, माल्टा है, अंगूर है, नींबू होंगे, और ये जो दरख्त हैं ये हम यहाँ पर लगा सकते हैं। तो वो तो जाकर पता चलेगा नर्सरी में कि कौन कौन से अवेलेबल हैं और कौन कौन से नहीं हैं। तो अभी हम इस तरह करते हैं कि अब यहाँ से जाते हैं, मैंने सिंपल चेक करना था, चेक कर लिया। अब लड़के जो हैं वो मेरे कंट्रोल से बाहर होते जा रहे हैं, तो उनको कंट्रोल भी करना है। तो यहाँ से अब निकलते हैं क्योंकि मगरिब हो रही है। बुले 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 जाम लगाना, ज़्यादा लंबा नहीं जाम लगाना, नॉर्मल सा लगाना है। घर भी जाना होगा हमने, हॉस्पिटल नहीं जाना, सीधा घर जाना है। लंबा नहीं लगाना, जाम लगाना है, और हैवी नहीं लगाना, घर जाना है। आराम से लगाओ। इधर आगे से लगाओ ना, उधर मरना है। इधर आगे हो, आगे आओ, आगे और आगे हो, और हाँ यहाँ से लगाओ। वो फ्लाइंग जेट की तरह करना। ये देखो, आज के पूरे दिन में रिकॉर्डिंग बड़ी कम हुई है, लेकिन ये है कि बस हो गई है। तो अब उसको भी कंप्लीट करते हैं, घर जाके एडिटिंग करते हैं, और अब इस वीडियो को यहाँ पर ख़त्म करते हैं। गिराना नहीं है, ठीक है। लड़के अब मेरे कंट्रोल से बाहर हो रहे हैं, तो अब इस तरह करते हैं कि इस वीडियो को यहाँ पर ख़त्म करते हैं, इसी उम्मीद के साथ कि आप सब खुश रहें, आबाद रहें। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।